नमस्कार किसान भाइयों, हमारे पास आई है मशीन ये स्पेक्ट्रा गैला 40 जो कि भैया लाए हैं मैनपुरी से। तो भैया इसमें क्या दिक्कत परेशानी आ रही थी आपको? भैया ये मशीन हमारी बंद पड़ी थी। अच्छा, बंद पड़ी थी तो क्या दिक्कत आई थी इसमें? इसमें पता नहीं बंद हो गई अपनी। जैसे रेंज पकड़ रही थी जब हमने आपको चेक करा, जब हम आप हमारे पास लाए तो कंडीशन क्या थी कि रेंज नहीं पकड़ पा रही थी। ठीक है, तो अभी जैसे हमने आपको पहले चेक कराया और अभी हम आपको इसे चेक करा रहे हैं तो ये भी पूरे काम कर रही है। ठीक, तो अभी जैसे हमने आपको दिया है तो ये कितने महीने की आपको वारंटी दी गई इसमें? 6 महीने की। ठीक है, तो अभी हमें हमारा काम संतुष्ट है। धन्यवाद।